हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, जो कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का जो है महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है। रिलेशन विद द सोवियत यूनियन, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। द रिलेशनशिप बिटवीन टू इंडिया एंड द यूएसएसआर वॉज बेस्ड ऑन अ नंबर ऑफ कॉमन फैक्टर। इंडिया हैविंग बोर्न अ फ्रीडम फ्रॉम द ब्रिटिश, द एंटी इंपीरियलिज्म ideology of their Soviet Union compared well with the each other. That is why in the India there was a specialism and often rejection of the Western inspired fear about the Soviet design and objective. That is the most important. The political relationship started to democratically improving after Soviet Communist parties. Leader has a visit to India in 1955. In the Security Council, the Soviet Union supported India as a position on Kashmir and is voted unacceptable resolution moving by the Western countries. Their highly significant was Soviet and their ad visa developed as a heavy industry complexes in India. During their later 1950 century, the Soviet Union gave a there is a growing financial and technical assistance to the India for the development of India as a basic industry. Steel, coal and machine tool manufacturing and other public sector area. One of the landmark agreement that is India signed with there is a Soviet Union was the February 1955 for the setting up of the a steel plant in the Bhilai. The term of the Soviet and where is a favorable to India went to Western country was charging a 6% as a rate of interest. The Soviet Union charged only 2.5%. In December 1953, India and the Soviet Union signed a long-term trade agreement. An attractive feature of this agreement was the fact that a payment for the Indian import could be made in the rupees and not in a hard currency like a dollar. Trade with the Western countries by the contract is a hardly currency. For this purpose, account of Soviet Union were open and maintained in the several Indian bank. The military supply to the Indian emerged a prominent symbol of Indo-Soviet relationship. In 1962, just before the India-China war, the MIG, the Finger Aircraft Deal with the sign, adapted to the Chinese protest. The USSR replaced the British as the biggest supplier of fighter aircraft. The Soviet Union is a hostage of meeting of leader of India and Pakistan. It is come January 1966. After the 1965 war, in August 1971, the Soviet and India leaders signed their historic threat of the peace and is a friendship and cooperation, the first of its kind that India had signed their territory provided for the immediately is a mutual consideration in the case either country was attacked from outside. The clear list is a center to Moscow is a commenced standard by India on the Bangladesh question. India is a way of the reciprocated with the support to Soviet Union. After it is in war to Afghanistan in December 1979, India was restraining in their public statement. For India, the Afghanistan issue had been to somewhat is overshadowed by the virtual military alliance between Pakistan and the USA. With the coming to the power of Mikhail Gorbachev in 1985, the Soviet foreign relations went to through a sea change. The conversation is shifted to the need for mutually beneficial relation with the USA and the West. Is a effort to the blood to the common Europeans home is undermined of the importance of the developing the world like India. This along with the Soviet Russians is a approachment with the China lead to be a temporarily downturn in the Indo-Soviet relation. The next point here is a post-Soviet era. After the disintegration of the Soviet Union in December 1991 under the new Russians, President Boris Yeltsin for the continue with the policy of building close up cooperation with the USA and the best, they were called for the pragmatics
renewal of the ties with India during the Stalinism. As a visit to the India in the 1993, the Treaty of Friendship and Cooperation was signed between India and Russia. It replaced the 1971 Treaty of Peace, Friendship and Cooperation, the security clauses of the earlier threat. It was the abandonment, and well, there is a two countries resolved to be a continue. There is a peacefully and friendly relation. There is a most important here. And another important is a breakthrough was the agreement on debate of the rupees exchange rate. A treaty on the cooperation in a military field was also signed, and the exchange is confirms once again that India is would be receive a cryogenics rocket engine debt to USA objection. The India-Russian relation attained a new high and momentum with their sign of the Declaration of Strategic and Friendship, a partnership during the visit of the Russia President Vladimir Putin. Vladimir Putin, the Indian is a Prime Minister, is a Vajpayee as a November 2001 visit to Russia, resulting in the sign of the Declarations on International Terrorism. The Declaration of demanded their double standard adopted by the best on terrorism. Though the Russia is not a upper power anymore, its significance for India cannot be is underestimated. Beginning a permanent member of Security Council of UNA, it has the power of veto. Further, was already now the Russia is the only important world power that is constantly support the Indian position on Kashmir and cross border terrorism. It is holding Pakistan responsible for the spread of the religious extremism of the terrorism in this part of the world. The most recent support for Kashmir come in the form of the joint statement issued at the end of the 3-day visit of Prime Minister Vajpayee to the Moscow in the November 2003. It is called upon to the Pakistan to the prevent infiltration of terrorists and across to the LOC and at the other point of the border into the state of Jammu and Kashmir. It is also asked the Pakistan to be dismantle their terrorist is a infrastructure in Pakistan and Pakistan controlled territory as a condition for the purposeful dialogues between the two centuries. Among there is a permanent member of UN Security Council, Russia is the most prominent and is an equal supporter of India as a candidate for a permanent membership in the expanded Security Council. Russia reminds India is the most reliable supplier of high quality military equipment. Russia supplied more than 70% of Indian defense need to including the state of the arts and weapon system and their technology. And the major Russian defense export include of fighter aircraft such as MiG-21 and main battle tanks like T-72Mi and a helicopter, anti-tank missile, anti-ship missile, submarine, nuclear submarine of the Akula 2 class, and the aircraft carried to the, such as a Gorkhov in the landmark deal in January 2004. India has agreed to the buy there is a reforced to the Embraer Gorkhovs among their 12 MiG and 29 fighter aircraft. The aircraft carrier will be delivered to India by 2008, and defense cooperation between India and Russia is not limited to the procurement but include a production of many of this weapon system in India. Example, MiG-27M and Sukhoi-30MK and T-72 tank, etc. It is also cover area like a joint research and development and service-to-service cooperation. One of the most striking example in the Indo-Russian joint of endeavor to the develop or manufacture and market of supersonics is a flying faster than the speed of sound. And these ships is a cruise missile system, Barkhomo. India and Russia have enjoyed strongly historical ties in the present international securities. Their view of the world is coincide their large extent. There is the further is complemented by the mutuality of their security and economical interest.
Indo-Russian trade, it is the biggest link in a otherwise excellent relationship. But the economical interaction between the two countries is brightened by the cooperation in new areas like energy and security. There are contained area in which there are bilateral cooperation between the two countries is looking up, energy cooperation is one of them. India is emerging as a large consumer of energy. Russia has oil and gas reserve, and it is expanding of a thermal, hydropower, and nuclear energy sector will be crucial and ensuring India has energy security in the future. A number of thermal and hydropower projects have already been built with the Soviet-Russian collaboration. India is a submission goal in their field of nuclear energy, need a Russian help sign. It is the only important nuclear power which is ready to the cooperate with the India in the atomic energy sector. यहाँ पर जो हमारा अगला टॉपिक आया है अत्यंत महत्वपूर्ण है, सोवियत संघ से भारतीय संबंध। देखिए भारतीय संबंध देखा जाए सोवियत संघ से तो बहुत गहरा है। जैसे हमने अमेरिका के संबंध में देखा था कि अमेरिका के संबंध में उतार चढ़ाव देखने को मिला और ये सब कारण था पाकिस्तान कहते हैं, लेकिन सोवियत संघ के संबंध जो है भारतीय खेमे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और जो कहते हैं सोवियत संघ ने भारत को सदैव ही सपोर्ट ही किया है, हर क्षेत्र में सपोर्ट किया है, चाहे पोखर में परमाणु परीक्षण हो, चाहे कोई भी क्षेत्र हो, चाहे हमारे समुद्र में जो है बड़े बड़े जो जहाज देने की बात हो या मिसाइल देने की बात हो, सोवियत संघ हमेशा ही भारत के पक्ष घर रहा है। इसलिए सोवियत संघ से भारतीय संबंध अत्यंत महत्वपूर्ण रहा है। इसी पे हमारा जो आज जो है विचार है उस पे हम प्रकट करेंगे और देखेंगे कि और सोवियत संघ ने हमारे भारतीय संबंधों में किस प्रकार जो है अपनी जटिलता को यहाँ प्रदर्शित किया है। कहते हैं भारत सोवियत संघ के बीच संबंध कुछ संयुक्त घटकों पर आधारित थे। भारत द्वारा अंग्रेजों ने से स्वतंत्रता प्राप्त करना और सोवियत संघ की समाजवाद विरोधादी विचारधारा एक दूसरे से मेल काफ़ी खाती थी, यानी भारत और सोवियत संघ की विचारधारा कई मानने में जो था एक जैसा ही था। इस कारण भारत में सोवियत संघ के उद्देश्य एवं गतिविधियों के प्रति पश्चिम द्वारा प्रचलित कई डर नहीं था, यानी पश्चिम से हमें कोई डर नहीं था क्योंकि भारत और सोवियत संघ के उद्देश्य और गतिविधियाँ एक जैसे ही थी। सोवियत कम्युनिस्ट पार्टी के नेता की जो 1955 में भारत यात्रा के बाद राजनीतिक संबंध में तीव्रता से सुधार हुए और सुरक्षा परिषद में सोवियत संघ ने कश्मीर मामले पर भारत का समर्थन करते हुए नजर आया। ठीक है, देशों द्वारा इस मामलों में लिए गए निर्णय के विरुद्ध अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग भी किया गया, यानी देखा जाए तो सोवियत संघ ने बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर योगदान दिया, जहाँ पर जो है वीटो शक्ति का प्रयोग भी भारत के पक्ष के लिए किया। सबसे महत्वपूर्ण सहायता सोवियत संघ द्वारा भारत में भारी उद्योग विकसित करने में भी भारत का कभी हमेशा सहयोग दिया है। 1950 के अंतिम वर्षों में सोवियत संघ ने भारत के आधारभूत उद्योग विकास तथा अन्य सार्वजनिक क्षेत्र जैसे इस्पात, कोयला, मशीनी उपकरण निर्माण के लिए पब्लिक सेक्टर में बहुत अधिक आर्थिक और तकनीकी सहायता खुलकर प्रदान किया गया सोवियत संघ के द्वारा। भारत ने सोवियत संघ के साथ 1955 में एक महत्वपूर्ण समझौता पर हस्ताक्षर किए जो भिलाई में एक इस्पात उत्पाद इकाई के उत्पादन के लिए किया गया था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था भारत के अर्थव्यवस्था के लिए। सोवियत संघ द्वारा जो की सहायता की शर्तें भारत के पक्ष में थी, यानी सोवियत संघ ने जो भी शर्त रखा वो भारत के फेवर में थी। जब अन्य पश्चिमी देश 6.5% की ब्याज दर वसूल रहे थे, सोवियत संघ केवल 2.5% ही ब्याज भारत से ले रहा था। अब देख सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट जो योगदान सोवियत संघ ने दिया, जहाँ 6.5% अन्य देश वसूल रहे थे, वहीं पर सोवियत संघ केवल 2.5% ही ब्याज वसूल रहा था। इसे ये पता चलता है कि भारत का सहयोगी के रूप में सोवियत संघ महत्वपूर्ण योगदान दे रहा था। दिसंबर 1993 में भारत और सोवियत संघ में एक लंबी अवधि के व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इस समझौते का आकर्षक पहलू था कि भारतीय आयात के लिए भुगतान डॉलर या अन्य करेंसी में न करके रुपए में की जा सकती थी। ये बहुत बड़ी बात थी सोवियत संघ की उदार दिली का, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर डॉलर सभी देश मांग रहे थे या अन्य करेंसी मांग रहे थे, जो है सोवियत संघ ने भारत से सिर्फ रुपये में ही जो है व्यापार करने की प्रोत्साहन दिया। इसके विपरीत पश्चिमी देशों के साथ व्यापारी लेन देन डॉलर में था, ठीक है, लेकिन सोवियत संघ डॉलर न लेके रुपये में किया, जो कि बहुत बड़ी बात थी। इस उद्देश्य हेतु विभिन्न भारतीय बैंकों में सोवियत संघ के खाते खोले गए और उन्हें चालू रखा गया।
भारत को सैन्य आपूर्ति भारत सोवियत मित्रता का एक महत्वपूर्ण प्रतीक बनकर उभरी। कहते 1962 में ठीक भारत चीन युद्ध से पहले चीन के विरोधों के बावजूद भी मिंग लड़ाकू विमान जो सौदे पर हस्ताक्षर हुए थे अब तक जो लड़ाकू विमान की आपूर्ति करने वाले ब्रिटेन का स्थान सोवियत संघ ने ले लिया था। यानी सोवियत संघ जो है भारत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान उस समय दिया जब भारत को बहुत जरूरी थी। यानी भारत चीन जब युद्ध हो रहा था उस समय सोवियत संघ ने जो है अपनी मित्रता का सबसे बड़ा सबूत दिया। 1965 में भारत पाक युद्ध के बाद सोवियत संघ ने भारतीय और पाकिस्तान नेताओं की जनवरी 1966 में जो है तशकंद में एक बैठक बुलाई। 1971 में भारत और सोवियत संघ के नेताओं में शांति मित्रता और आपसी सहयोग की एक ऐतिहासिक संधि पर हस्ताक्षर किए जो इस प्रकार की पहली संधि थी। इस संधि के अंतर्गत यदि दोनों में से किसी पर भी बाहरी आक्रमण होता है तो दोनों तुरंत ही पारंपरिक सलाह मशवरा करेंगे। और यह स्पष्ट हो गया कि बांग्लादेश मामलों में मास्को भारत का पक्ष लेने के वचनबद्ध है। भारत में सोवियत संघ द्वारा दिसंबर 1979 में अफगानिस्तान पर हमले के समय उसका सहयोग दिया था जिससे जो है अमेरिका का संबंध खराब हो गया था। यानी वो वही मोड़ थी वही समय था जब अमेरिका ने अपना संबंध तोड़ लिया था क्योंकि सोवियत संघ का सहायता करना भारत के लिए जो कि अफगानिस्तान के खिलाफ था बहुत ही अच्छा था और मित्रतापूर्ण थी। लेकिन कहते हैं इसके वजह से जो था अमेरिका जो है संबंध तोड़ लिया था भारत से। सार्वजनिक जो है बयानबाजी के मामले में भारत ने नियंत्रण बरता उस समय और भारत के लिए अफगानिस्तान मामला अमेरिका और पाकिस्तान के बीच किए गए सैन्य सहयोग से कम महत्व का नहीं था। मिखाइल गोर्बाचोव ने जो है 1985 में सत्ता में आने के बाद सोवियत विदेशी संबंधों में एक बड़ा परिवर्तन लाया। अब सोवियत संघ का ध्यान अमेरिका और अन्य पश्चिमी देशों के साथ परस्पर लाभ के रिश्तों को बनाए में लगने लगा। ये आपको भी पता होगा कि मिखाइल गोर्बाचोव जो थे वो ऐसा चाहते थे सबसे मित्रतापूर्ण अपना जो संबंध स्थापित करना चाहते थे चाहे वो अमेरिका क्यों न हो। कॉमन यूरोपियन होम बनाने के उसके प्रयासों ने भारत जैसे विकासशील देशों को महत्व को कम कर दिया। चीन के साथ सोवियत संघ के भाईचारे के प्रयासों से भारत के संबंध में अस्थायी रूप से गिरावट आने लग गई। कहते हैं ये वो मोड़ थी जहां पर सोवियत संघ से जो था काफ़ी हद तक भारत का जो है मित्रता गिरावट के रूप में देखा जा सकता है क्योंकि सोवियत संघ चीन के साथ भाईचारे का जो है संबंध स्थापित करने लगा था। उसके पश्चात देखा जाए तो सोवियत संघ के बाद का युग काफ़ी इंपॉर्टेंट था इस समय भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ही निभाया। कहते दिसंबर 1991 में सोवियत संघ विघटन के पश्चात नए रूसी राष्ट्रपति वेरिस यतोसिन ने अमेरिका और पश्चिमी देशों के साथ घनिष्ठ संबंधों को कायम रखा और भारत के साथ व्यापारिक नवीनीकरण की आवश्यकता पर भी जोर दिया गया। 1993 में यतोसिन की भारत यात्रा के दौरान भारत और रूस के बीच मित्रता और सहयोग की संधि पर हस्ताक्षर किए गए। इस समझौते ने 1971 के शांति मित्रता और सहयोग के समझौते का स्थान लिया। पिछली संधि का सुरक्षा अवबंधन हटा दिया गया और शांति तथा मित्रता बरकरार रखने का जो है फैसला किया गया। एक अन्य निर्णय रुपए और रूबल में मुद्रा विनियम पर समझौता होना था। कहते सैन्य क्षेत्र में भी सहयोग की एक संधि पर हस्ताक्षर हुए जिसमें सेटरसन ने यह विश्वास दिलाया कि अमेरिका द्वारा आपत्ति जताने के बावजूद भी रूस भारत को जो है क्रायोजेनेटिक्स रॉकेट इंजन देगा जो कि बहुत बड़ा सहयोग था। कहते हैं वो समय था जब सोवियत संघ के जो युग खत्म हो गया था यानी सोवियत संघ के विघटन हो गया था फिर भी कहते हैं रूस के राष्ट्रपति जो थे बेरिसन उसने बहुत काफ़ी इम्पोर्टेंट सहयोग भारत के साथ निभाया। कहते हैं रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के भारत दौरे के समय जब राजनीतिक हिस्सेदारी की घोषणा पर हस्ताक्षर किए गए तो भारत रूस संबंधों के नई ऊंचाई और संवेग प्राप्त हुआ। भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नवंबर 2001 में यात्रा के परिणाम स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की घोषणा पर हस्ताक्षर हुए और इस घोषणा ने आतंकवाद पर पश्चिमी देशों द्वारा अपनाए गए दोहरे मापदंड को निंदा की गई और ये जो थी बहुत इंपॉर्टेंट हस्ताक्षर थे जो कि अटल बिहारी वाजपेयी के समय के दौरान हुआ था। यद्यपि रूस अब महाशक्ति नहीं रहा परंतु भारत के लिए इसकी महत्ता को कम नहीं आंका जा सकता है। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य होने के कारण यह अपनी निषेध अधिकार शक्ति का प्रयोग कर सकता था और जैसा कि आप जानते ही हैं कि रूस केवल एक ऐसी विश्व शक्ति है जिसने कश्मीर और सीमा पर आतंकवाद में
आतंकवाद में भारत की स्थिति का सदैव ही समर्थन किया है और भारत का सदैव ही साथ दिया है। यह पाकिस्तान के संसार के इस भाग में धार्मिक कट्टरता और आतंकवाद फैलाने का जिम्मेदार मानता है। यानी सोवियत यूनिट यानी जो है रूस ने भी इस बात को मान्यता दिया था कि आतंकवाद फैलाने में जो है पाकिस्तान का जो है सबसे बड़ा हाथ है। कश्मीर के मामले में महत्वपूर्ण समर्थन एक संयुक्त कथन के रूप में भी आया जो प्रधानमंत्री वाजपेयी की 3 दिवसीय मास्को यात्रा के दौरान जारी किया गया। इसने नियंत्रण रेखा और सीमा के अन्य स्थानों से होकर जम्मू और कश्मीर में पाकिस्तान द्वारा घुसपैठ रोकने की मांग भी की गई और इसने पाकिस्तान से आग्रह भी किया गया कि वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी नियंत्रण क्षेत्र में आतंकवादी ठिकानों को समाप्त कर दे जिससे कि दोनों देशों के बीच जो है सार्थक वार्ता हो सके। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य के रूस भारत की सदस्यता का सदैव ही समर्थन करता है और वाले प्रमुख और मुख्य देश में से एक माना जाता है जो विश्व सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता चाहता है। रूस भारत के लिए सबसे भरोसेमंद सस्ते परंतु उच्चतम गुणवत्ता वाले सैन्य उपकरण की आपूर्ति करने वाला देश में माना जाता है। भारत की रक्षा संबंधी आवश्यकताएं जिसमें आधुनिक अस्त्र और तकनीक भी शामिल है कि 70% आपूर्ति रूस ही करता है। रूस के रक्षा निर्णयों में लड़ाकू विमान जैसे MiG-21 युद्ध टैंक T-72ML हेलीकॉप्टर टैंक रोधी मिसाइल जहाज रोधी मिसाइलें पनडुब्बियाँ नाभिकीय पनडुब्बी अकाला 2 और विमान वाहक गोस्खोबो आदि शामिल है। जनवरी 2004 में एक महत्वपूर्ण सौदे में भारत ने जो है 12 MiG-29 लड़ाकू विमानों के साथ एडमिरल गोस्खोबोस की खरीदना स्वीकार किया था। यानी गोस्खोब की काफ़ी महत्व रहता है। विमान वाहक 2008 तक भारत को पहुंचा दिए जाएंगे। भारत और रूस के बीच रक्षा सहयोग केवल सरकारी खरीद तक ही सीमित नहीं है बल्कि इससे भी बहुत अधिक है। जैसे कि MiG-27M सुखोई 30 MKT-72 टैंक आदि भारत में उत्पादन करना भी शामिल है कि भारत में इन सारे चीज़ों का जो है उत्पादन किया जाएगा। इसमें रूस ने काफ़ी समर्थन दिया था। इसमें संयुक्त शोध और विकास और कहते हैं एक रखाव की सहयोग भी शामिल था। भारत रूस संयुक्त प्रयास का सबसे उत्कृष्ट उदाहरण ध्वनि से तेज चलने वाली एंट्री शिप क्रूज मिसाइल ब्रोस को उत्पादित करना और बेचना ये सबसे बड़ी जो थी रूस के द्वारा भारत के दिया गया जो है उपहार थी। भारत और रूस के बीच जो है मजबूती इतिहास संबंध रहे हैं। वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय परिषद में विश्व के बारे में दोनों के विचार बहुत अधिक मेल खाते हैं। उनके सुरक्षा और आर्थिक हित इसे और मजबूत बनाते हैं। सभी प्रकार के उच्चतम संबंधों में भारत रूस व्यापार सबसे कमजोर कड़ी है परंतु दोनों देशों के बीच आर्थिक अनियुक्त क्रियाएं ऊर्जा सुरक्षा जैसे क्षेत्रों में सहयोग से और अधिक तेज हो गई है। कुछ अन्य क्षेत्रों में भी दोनों द्विपक्षीय सहयोग के लिए अशांत वित्त है। उनमें से एक क्षेत्र ऊर्जा सहयोग भी है। भारत ऊर्जा का एक बहुत बड़ा उपभोक्ता बनकर उभरा है और रूस के तेल और गैस के भंडार तथा तापीय कहते हैं जल विद्युत और नाभिकीय ऊर्जा शक्ति में इसकी विशेषज्ञता भविष्य में भारत की ऊर्जा सुरक्षा के सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण योगदान देगा। सोवियत यानी रूस के सहयोग से तापीय और जल विद्युतीय शक्ति के कई संयंत्र यहाँ तैयार किए जा चुके हैं। नाभिकीय ऊर्जा क्षेत्र में भारत को लक्ष्य को रूसी सहायता की आवश्यकता है क्योंकि केवल रूस ही वो नाभिकीय शक्ति है जो परमाणु ऊर्जा क्षेत्र में भारत के साथ सहयोग करने को तैयार है। क्या देखा जाए तो सब जानने के बाद हमें ये पता लगा है कि अमेरिका ने समय समय पर भारत से रिश्ता तोड़ा है लेकिन सोवियत यूनिट जो पहले था सोवियत यूनिट उसके बाद रूस कई देशों में कन्वर्ट हो गया लेकिन भारत से जो है रिश्ता कभी नहीं तोड़ा और सदैव ही भारत के समक्ष सदैव ही भाईचारे की भावनाओं से खड़ा रहा जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था बहुत ज़रूरी था उन सभी बच्चों के लिए जिनके सिलेबस में जो था जो अमेरिका के साथ संबंध और रूस के साथ या सोवियत संघ के साथ संबंध ये टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूल।